औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि काबा एक ऐसी जगह है जहां दिन रात लोग अल्लाह की इबादत और खाना काबा का तवाफ करते हैं और सदियों से यह तवाफ जारी है। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, दुनिया में कोरोना वायरस से पैदा होने वाले हालात की वजह से सऊदी हुकूमत ने खाना काबा के तवाफ को महदूद कर दिया है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि जब मुसलमानों को तवाफ करने से रोका जाए या फिर एक शख्स भी तवाफ ना कर सके तो फिर फरिश्ते, जन्नात, परिंदे और दीगर मखलूक़ात खुदा के घर का तवाफ करेंगे, लेकिन तवाफ रुकेगा नहीं। ऐसा ही एक मौजज़ा चंद रोज़ कबल बैतुल्लाह मुबारक की फ़ज़ाओं में देखने को मिला कि जहां कोरोना वायरस की वजह से तवाफ को महदूद कर दिया गया, तो वहीं दूसरी जानब ऐसा खूबसूरत और हसीन नज़ारा देखने को मिला जिसे देखकर तमाम मुसलमानों के दिल में खुदा की मोहब्बत जगमगा उठी। और वह मौजज़ा और नज़ारा परिंदों का काबतुल्लाह को तवाफ करना था। जैसा कि आप देख सकते हैं कि कैसे परिंदे खाना काबा का तवाफ कर रहे हैं। ये किसी मौजज़े से कम नहीं और मुसलमानों के लिए बाइसे फ़ख्र है। لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह आपका हामी नासर।